मीनार भी नहीं दिखाया होगा। कुतुब मीनार वो तो दिखाए हैं लेकिन बेडरूम में। कमबख्त ने कौन सा कुतुब मीनार दिखा दिया आपको बेडरूम में? आप क्या बोले? मतलब कौन सा कुतुब मीनार दिखा दिया आपको उन्होंने? एक बार हम बोले रहे कि हमको कुतुब मीनार देखना है, कुतुब मीनार देखना है, तो क्या किए झट से लैपटॉप खोले, गूगलिया किए और उनका कुतुब मीनार का फोटो दिखा दिए। मुझे बड़ा गुस्सा आता है साहब। कुतुब मीनार कौन सा आवास काम है? दिल्ली में तो है। आप दिल्ली का बात करते हैं, दिल्ली का वो तो आज तक हमको कानपुर के जी भी नहीं ले गए। मुझे जी टीवी तो अभी जो जी तो टीवी चैनल वो जू कहना चाह रही है। ऐसे ही पकड़े हैं। आपको पता है हमने जब छोटे थे तब से हमको बहुत शौक है कि हम चिड़ियाघर जाएं, उसके बाद हर जानवर के साथ ना ऐसे खड़े हो के फोटो सेल्फी खिंचवाएं। क्या करोगे तुम चिड़ियाघर जाके? यहाँ पर शेर चीतों के साथ मसाला डोसा खाना है क्या? शेर चीतों को आपने घटिया किस्म के कच्चे बयान बेचे, इसलिए आप जू जाना अवॉइड कर रहे हैं। अगर आपको इतनी मिर्ची लग रही है तो फिर ले जाइए ना इसे चिड़ियाघर दिखाने। मैं क्यों नहीं लूँ? मैं ले जाऊँ भाभी जी को, मैं चिड़ियाघर ले जाऊँ, क्यों नहीं ले जाऊँ? मैं ले जाऊँ। ठीक है, ले जाइए। देखो या बेबी कहाँ ले जा रहे हो? भाभी जी को चिड़ियाघर लेके जा रहा हूँ, तुम चलोगी? हेलो भाभी जी, भाभी जी को ले जाकर क्या करेंगे? बच्ची है क्या जो चिड़ियाघर देखने जाएंगी? तिवारी जी मुझे ना जाना भी नहीं है। लो हम भी नहीं चाहते कि आप कहीं जाएं। तो हम क्या बोलते हैं भरभूति जी, आप हमको ले चलिएगा, आप तो ले ही नहीं जाएंगे। भाभी जी आप तैयार हो जाइए, हम आपको चिड़ियाघर हाय दिया, बहुत मजा आएगा। अब सुनो पगली, ये जो शेर चीते हैं ना, इससे ज़्यादा फ्रेंडली होने की कोशिश मत करना। क्या ये कपकने में बहुत टाइम नहीं लगाती, ज़रा दूर रहना, समझ गई? ठीक है। ऐसा होता है क्या? अबे हमें भी ले चल चिड़ियाघर दिखाने। तेरे अब्बा को तेरी अम्मा को ले गया गंदे में डाके चिड़ियाघर, मरता भी बदतमीज आके